देखिए जब ये एल्यूमिनियम को डालेंगे आपको पता है यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बनने लगेगी बेटा। ये देखिए हाइड्रोजन गैस बेटा पॉप साउंड के साथ में निकलेगी। आवाज अरे देखिए अब नहीं बढ़ेगा। अब देखो एक बार हो गया पॉप साउंड। अब देखो ये हाइड्रोजन गैस अब कॉपर के साथ में कैसे मिलेगी? फ्लेम दे रही है बेटा, ब्लू कलर की फ्लेम देगी, ठीक है ना? बिकॉज़ बेटा हाइड्रोजन गैस इज फ्लेमेबल गैस। तो ब्लू दिखेगी बेटा क्योंकि आपको पता है कॉपर के साथ में चल रही है हाइड्रोजन गैस, ठीक है ना? कलर चेंज करो दीदी क्योंकि कॉपर के साथ में चल रही है ना। पर येलो अरे गेम दे रहा है। हां करंट चलाएगा बेटा एल्यूमिनियम से गैस एल्यूमिनियम कॉपर सॉरी हाइड्रोजन गैस कॉपर के साथ में चल रही है इसलिए ब्लू कलर आगे असली आगे है ना असली आ गई।